अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे काले चने ब्लैक पीस। इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को चाहिए काले चने। इनको मैंने भिगो के रख दिया 1 से 1.5 घंटे के लिए। प्याज लेंगे हम लोग, कटिंग कर लिए इसकी। टमाटोज लेंगे, मैंने फ्रेश टमाटो लिए हैं। उसके बाद जिंजर और गार्लिक लेंगे, इनकी हम लोग पेस्ट बना लेंगे। स्पाइसेस में सॉल्ट, क्यूमिन सीड्स, रेड चिली फ्लेक्स और हम लोग हल्दी लेंगे, टर्मेरिक पाउडर यानी। उसके बाद टमाटोज का हम लोग छिलका उतार कर इनकी हम लोग पेस्ट बना लेंगे। ये सब कुछ जो है हम लोग एक कुकर में ऐड करेंगे और इसके अंदर हम लोग पानी डालेंगे। पानी तकरीबन हमने इतना डालना है कि सब इसमें डिप हो जाए अच्छी तरह से। देखिए, इसके बाद इसका हम लोग प्रेशर लगा देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट का। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इसको लाइक करें और शेयर करें। अब हम लोग ने 25 मिनट के बाद प्रेशर खोला है। इसमें चने तो गल चुके हैं लेकिन अभी तक पानी मौजूद है, तो इसलिए हम लोग इसको दोबारा से पकाएंगे। इसका पानी ड्राई हो गया है। अब हम लोग इसके अंदर जो है घी वो ऐड करेंगे इसको भूनने के लिए। इसको अच्छी तरह से हम लोग भून लेंगे। मज़ेदार से चने तैयार हुए हैं। इसमें हम लोग शोरबा जितना आप चाहते हैं उतना बनाने के लिए इसमें पानी ऐड करें और इसको अच्छी तरह से पकाएं। जितना गाढ़ा या जिस तरह का आपको चाहिए उस तरह का आप लोग इसका बना लें। शोरबा बना लिया। इसको जब आपको लगे कि आपके लिए तैयार है तो इसका अलहदा बाउल में सर्व करें। इसके ऊपर गरम मसाले को स्प्रिंकल करें और मज़े के साथ खाएं।